दोस्तों नमस्कार। आज एक और शानदार रिज़ल्ट हमारे बांसवाड़ा स्थान के अंदर ओड़ा करके एक जगह है, बहुत ही शानदार रिज़ल्ट मिला है और जानना चाहेंगे सर से कि क्या समस्या थी और कब से थी, क्या क्या दिक्कत हो रही थी। जी सर, आपका शुभ नाम क्या है सर? शुभ नाम? शुभम दायमा। सर क्या समस्या थी सर आपको? अस्थमा की दिक्कत थी। और क्या क्या समस्या थी सर? सांस फूलती थी। और क्या दिक्कत हो रही थी? बहुत कफ आता था। चलने में दिक्कत, काम करने में दिक्कत आ अच्छा, रही अभी तक आपने इस संस्था का दवाई कितने दिन लिया है सर, आयुर्वेद का? थी। कितने? 2 महीने हुए हैं। अभी आपको कैसा लग रहा है, अच्छा या बहुत अच्छा? बहुत अच्छा। बहुत ही अच्छा। आपकी जो अस्थमा का वो लेते थे पंप, वो बंद हुआ कितना दिन हो गए? बहुत टाइम हो गया। अभी महीने नहीं, भर लगभग। महीने भर लगभग हो गया। इसके बारे में आप लोगों को क्या सजेशन देना चाहेंगे सर? कैसी दवाई है, अच्छी या बहुत अच्छी? बहुत अच्छी। बहुत ही अच्छी। ओके, ये इनकी दादी हैं, इनसे जानना चाहेंगे। जी बताइए, आपका शुभ नाम मैडम? कचरी आ रही। कचरी आ रही मैडम। तो अभी शुभम जी कैसे हैं? अच्छे। अच्छे हैं, जी जी। आप क्या सजेशन देना चाहेंगे लोगों को? दवाई कैसी है, अच्छी या बहुत अच्छी? बहुत अच्छे। बहुत ही अच्छी। जी जी, धन्यवाद। ओके सर, थैंक यू।